So today I'm going to start with the ideology, and we have done the ideology of all the political parties, and only the ideology of All India Trinamool Congress was left. So today we will complete it, ideology of All India Trinamool Congress. So All India Trinamool Congress jo hai na, aapne pehle to ye yaad rakhna hai ki ye abhi add hui hai, ye as a national party jo hai na, ये 1998 में बनी थी ये पार्टी, 1998 में दिस पार्टी वाज फॉर्म्ड, ठीक है, और इसको रिकॉग्निशन एज नेशनलिस्ट पार्टी जो मिली है ना, दैट वाज इन 2016, तो ये कई बुक्स में नहीं भी होगी, ठीक है, जो न्यू एडिशन की बुक्स आई हैं उनमें आपको ये पार्टी मिलेगी, ऑल इंडिया तृणमूल कांग्रेस। तो अब आप इसके बारे में बताओगे, फर्स्ट ऑफ ऑल इट वॉज लॉन्च ऑन, this party was launched on 1st January 1998 launched to ho gayi thi 1998 mein under the leadership of Mamata Banerjee. Listen again, All India, ye dekho aise full form bhi puch lete hote hain, All India Trinamool Congress, Trina TRINAMOOL Trinamool Congress, All India Trinamool Congress. This party was launched on 1st January 1998 under the leadership of Mamata Banerjee, and it was recognized as nationalist party in 2016. Isse nationalist party as a recognition jab mili na, to that was in 2016. Kitne saal dekho lage isko to get the recognition as nationalist party. 1998 mein no doubt this party was formed, but this party got the recognition as nationalist party in 2016 mein ye party ko recognition mili as a nationalist party. The symbol of this party is flowers and grass. Is party ka symbol kya hai? Flowers and grass is the symbol of this party. Next, this party is powerful in West Bengal and also present in Arunachal Pradesh, Manipur, Tripura. This party is popular in West Bengal, also present in Manipur, Tripura and Andhra Pradesh. In the general elections that was held in 2019, this party got 2019 mein elections hue the, ab jaake hoenge 2024 mein, to hum 19 ka result hi bata sakte hain. In the last Lok Sabha elections that were held in 2019, this party got 4.07% votes. 4.07% votes. Kitni? Kitne percent? 4.07%. 4.07% votes and won 22 seats. How many seats? Itni se votes mili, 4.07% votes and 22 seats. This party got 4.07% vote and 22 seats. And became the fourth largest party in the Lok Sabha So this is about Trinamool Congress. Ab iski ideology, first of all to apne bataya All India Trinamool Congress was launched on January 1st 1998. And this party got the recognition as nationalist party in 2016. Symbol of this party is flowers and grass. This party is powerful in West Bengal, also present in
Manipur, Tripura, and Andhra Pradesh in the last Lok Sabha elections, last kab hue the 2019 mein. In the last Lok Sabha elections, which were held in 2019, this party got 4.07% votes and 22 seats and became the fourth largest party in Lok Sabha. Fourth largest party in Lok Sabha. So this is about Trinamool Congress. Ab aap iski ideology ke bare mein bataoge. This party promote secularism. Secularism. Next, it also promotes federalism. Federalism. It is against imperialism. It works for the weaker sections of the society. It works for economic development. So this is about the ideology: promote secularism, promote federalism, against imperialism, work for weaker section of the society, works for economic development. So बाकी common points हैं आपके. This is about the ideology. You have done the ideology of all the political parties. You have done challenges faced by political parties. You have also done reforms, how to bring reforms in political party. You have done all the topics. Now your chapter political parties completed. Few terms you have to learn, such as what do you mean by partisanship. So you will write persons strongly committed to one party. Ek party ko leke loyal hona. Next, what do you mean by defection? Defection kab bataoge? Political leaders, when political leaders change their party for personal benefits and to get cash rewards, that is known as defection. Jab political leaders apni party change karte hain for cash rewards or to get benefits or to get higher seats, that is known as defection. Government has passed anti-defection law. You have done this in, I think, in challenges faced by political party. So ek bar main fir repeat kar rahi hu. Government has passed anti-defection law. Agar aapko aata hai to aise suno. Government anti-defection law pass kar diya. By this defection came down, but still it is following. Still our leaders are indulged in defection. Abhi aap Punjab mein dekh lo. Elections Punjab ke अभी इलेक्शन डेज ही चल रहे हैं उनके, तो इलेक्शंस पंजाब के फेब में है, यू नो इट वेरी वेल. तो पंजाब में देख लो कैसे है. तो स्टिल डिफेक्शन इज फॉलोइंग, बट इट केम डाउन. डाउन जा चुके हैं, बट स्टिल इट इज फॉलोइंग. नेक्स्ट आपको पूछा जा सकता है, व्हाट डू मीन बाय एफिडेविट. तो आपने कहना है एफिडेविट इज अ साइंड डॉक्यूमेंट. एक साइंड डॉक्यूमेंट होता है इन विच कैंडिडेट्स, political leaders or candidates have to give detail of their property, bank balance, cash and any criminal cases pending on them. Jisme wo pura detail dete hain ki unke paas kitni property hai, kitna bank balance hai, kitna cash hai aur unke upar kitne criminal cases pending hai. They have to give detail in that affidavit. It is a signed document in which candidates or leaders, they have to give the detail of their property, bank balance, cash and criminal cases pending on them. So these are the few terms you have to learn in this chapter. And in this chapter one map is also given. Go through that map. Map will not come in the paper, but from that map one more questions can be asked. Sometimes five mark question can be asked from the map. For example, usme se five political parties unhone select kar leni hai and aapse puchna hai symbol. And ya to aapse symbol puchhenge, saath mein aapse puch lenge ke kaun si state mein region, in which region this party is popular,
and nationalist parties ke leader with symbols. You have to learn seven political parties. You have done ideology of seven political parties, and you should know the leaders of these parties with symbols. 5 mark question mein yahi ek bar pucha gaya tha, write the symbols and leaders of the following parties. To unhone 5 parties deke bachchon se pucha tha, write the symbols and leaders, and you have to go through the map that is given in your book. फॉर एग्जाम्पल मैप में जैसे हरियाणा स्टेट दिखा के हरियाणा में आप अपने आप नोट करना वहां पे लोकदल पार्टी दी होगी, तो आपसे पूछा जाएगा लोकदल इज द पार्टी ऑफ विच रीजन विच स्टेट, तो यू शुड नो ना हरियाणा, शिवसेना, महाराष्ट्र, तो इस वे से तेलुगु देशम पार्टी, ऐसे उसमें कितनी पार्टीज दी हुई है विद स्टेट, तो गो थ्रू दैट मैप. ठीक है, तो नेक्स्ट अवर टॉपिक इज today I'm going to start. If there is any problem regarding lesson political party, so you can raise your hands. I think now listen again, I'm going to speak all the topics again. Listen carefully. If there is any problem in these topics, what is political party, write its functions, why do we need political party. Next, parties, aapko batana hai kinds of parties, one party system, फिर बाई पार्टी सिस्टम, मल्टी पार्टी सिस्टम, यू हैव डन ऑल, एंड देन विच पार्टी सिस्टम इज बेस्ट, यू हैव डन दिस टॉपिक आल्सो. तो इसमें आपने यही किया था ना, नो पार्टी सिस्टम इज बेस्ट, वी कांट से एनी पार्टी सिस्टम बेस्ट, तो क्यों, बिकॉज इट डिपेंड्स अपॉन द ज्योग्राफिकल एंड एथनिक वेरिएशन ऑफ द कंट्री विच सिस्टम सूट्स इट, देन यू हैव, आपने इसको, यू हैव डन दिस क्वेश्चन बाय कंपेयरिंग ऑल द पार्टीज, आपने पार्टी एंड कंट्री को कंपेयर किया था कि अगर चाइना में वन पार्टी सिस्टम है तो दैट इज डेवलप्ड नेशन, डेवलप्ड कंट्री है, बट वन पार्टी सिस्टम इज नॉट गुड ऑप्शन. आपने दोनों तरह से आंसर देना, पॉजिटिव एंड नेगेटिव. तो व्हाई, विच पार्टी सिस्टम इज बेस्ट है, तो ये भी आप कर चुके हो कि नो पार्टी सिस्टम. नेक्स्ट, इसके बाद हाउ मेनी पार्टीज शुड आर रजिस्टर्ड, तो आपने कहना है कि more than 750 parties are registered by election commission. तो इसके बाद आप कर चुके हो. नेक्स्ट टॉपिक आइडियोलॉजीज, नेशनल एंड रीजनल पार्टी को डिफ्रेंशिएट, नेशनल एंड रीजनल पार्टी को डिफ्रेंशिएट भी आप कर चुके हो. देन यू हैव डन द टॉपिक आइडियोलॉजीज ऑफ ऑल द पोलिटिकल पार्टीज, यू हैव डन द आइडियोलॉजी ऑफ 7 पोलिटिकल पार्टीज. फर्स्ट ऑफ ऑल इंडियन नेशनल कांग्रेस, जो कि सबसे ओल्डेस्ट पॉलिटिकल पार्टी है. ठीक है, फिर आपने किया बीजेपी की आइडियोलॉजी, देन बीएसपी, देन सीपीआई कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया, देन सीपीआईएम कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया मार्क्सिस्ट, देन नेशनलिस्ट कांग्रेस पार्टी, जिस जो कि स्प्लिट हुआ था कांग्रेस में और बनी थी नेशनलिस्ट कांग्रेस पार्टी, जो कि महाराष्ट्र में है. फिर आपने आज की ऑल इंडिया तृणमूल कांग्रेस, ठीक है, ओनली वन पार्टी वॉज लेफ्ट, ओनली द आइडियोलॉजी ऑफ वन पार्टी वॉज लेफ्ट, एंड वो हमने आज कर ली, ऑल इंडिया तृणमूल कांग्रेस. एंड देन यू हैव ऑल्सो डन चैलेंजेस फेस्ड बाई पॉलिटिकल पार्टी, एंड देन हाउ टू ब्रिंग रिफॉर्म्स इन पॉलिटिकल पार्टीज, यू हैव डन ऑल द टॉपिक्स. तो आई थिंक दिस चैप्टर इज नाउ क्लियर टू यू, नाउ ओनली योर वर्क इज लेफ्ट, गो थ्रू दिस चैप्टर and learn all the topics. Okay, so our next lesson and iske baad our syllabus will be completed. Outcomes of lesson, outcomes of democracy. After doing this chapter, syllabus of history civics will be completed, because in this term, in final term, you are having 3 chapters. First is nationalism in India, you have done this chapter with the map, because this lesson mein se map bhi aana, and then next political civics mein aapke in history you are having only 1 chapter, nationalism in India, and in civics you are having this in this term, in final term, 2 chapters. One is political parties, and you have done this chapter, and last is outcomes of democracy. Ab ye chapter bahut easy hai, because in 9th class you have read this chapter, wahi dobara continue ho raha hai.
आउटकम्स ऑफ डेमोक्रेसी. अब इस चैप्टर में ओनली टुडे आई विल टेल यू द आउटलाइंस. इन दिस चैप्टर यू विल रीड अबाउट व्हाट इज डेमोक्रेसी, इट्स टू टाइप्स एंड फीचर्स. पेपर में कई बार ये भी कंफ्यूज करने के लिए पूछ सकते हैं, राइट द फीचर्स ऑफ गुड डेमोक्रेसी. तो आपके वही रहेंगे जो आप करोगे, ठीक है. नेक्स्ट, इन दिस चैप्टर यू विल रीड व्हाई डेमोक्रेसी इज बेटर देन इट्स अल्टरनेटिव्स. अगर आप फीचर कर लेते हो ना अच्छी तरह से, तो यू कैन डू दिस आंसर योर सेल्फ बाय कंपेयरिंग इट विद नॉन डेमोक्रेटिक कंट्रीज. तो आफ्टर दैट, इन दिस चैप्टर यू विल रीड अबाउट अकाउंटेबल रेस्पॉन्सिव एंड लेजिटिमेट गवर्नमेंट. आपको इसे जस्टिफाई करना होगा. हाउ कैन यू से डेमोक्रेसी इज अकाउंटेबल रेस्पॉन्सिव एंड लेजिटिमेट गवर्नमेंट. अकाउंटेबल में आप सिर्फ इतना सही बताओगे कि आंसरेबल है, आरटीआई एक्ट के बारे में बता दोगे, ठीक है. तो रिप्रेजेंटेटिव जो होते हैं दे आर आंसरेबल टू द पीपल बिकॉज दे हैव टू फेस देम इन द नेक्स्ट इलेक्शन. तो रेस्पॉन्सिव है कि अपने डिसीजंस जो है वो रेस्पॉन्सिव डिसीजंस लेती है, रेस्पॉन्सिबल रहती है उनके लिए. और आप ये बताओगे आफ्टर कंसल्टिंग लार्ज नंबर ऑफ द पीपल ऑफ द सोसाइटी गवर्नमेंट टेक्स इट्स डिसीजंस एंड दैट डिसीजंस आर ऑलवेज गुड फॉर द होल ऑफ द सोसाइटी. क्योंकि यहाँ पे क्विक डिसीजंस नहीं लिए जाते. नेक्स्ट आप बताओगे लेजिटिमेट. लेजिटिमेट में आप बता दोगे कि जो रिप्रेजेंटेटिव्स हैं ना या रूलर्स, एक ही बात है, दे आर इलेक्टेड बाय पीपल थ्रू इलेक्शंस, ठीक है. तो आप इस क्वेश्चन को इस वे से जस्टिफाई कर दोगे. नेक्स्ट आपको पूछा जाना, इकोनॉमिक ग्रोथ एंड डेवलपमेंट इन डेमोक्रेटिक कंट्रीज इज स्लो, शुड वी रिजेक्ट इट, क्या हम इसे रिजेक्ट कर दें. आपने कहना नो, वी कांट रिजेक्ट डेमोक्रेसी फॉर दिस पर्पज. वी कांट ब्लेम डेमोक्रेसी फॉर दिस. इट इज द बेस्ट फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट. इट कैन ओनली क्रिएट कंडीशंस. इट डिपेंड्स अपॉन द सिटीजंस टू अवेल बेनिफिट्स और नॉट. आपने इस बात के लिए गवर्नमेंट को कभी भी ब्लेम नहीं देना. आपने कहना देयर आर वेरियस अदर फैक्टर्स रिस्पॉन्सिबल फॉर स्लो इकोनॉमिक ग्रोथ एंड डेवलपमेंट. और वो आपने फैक्टर्स बता देने हैं. कौन से फैक्टर्स आप बताओगे? ग्रोइंग पॉपुलेशन बता दोगे कि पॉपुलेशन ही बढ़ती जाएगी तो इकोनॉमिक ग्रोथ कहाँ से होगी. फिर आप बताओगे ग्लोबल सिचुएशन ऑफ द कंट्री, इकोनॉमिक प्रायोरिटीज अडॉप्टेड बाय द कंट्री, कोऑपरेशन फ्रॉम अदर कंट्रीज, ये सारे आप पॉइंट्स बताओगे. तो इट मीन्स आप गवर्नमेंट को ब्लेम नहीं करोगे. नेक्स्ट, इनइक्वालिटी एंड पॉवर्टी. इसमें आप बताओगे द मेन फीचर ऑफ डेमोक्रेसी इज, आप कहोगे इक्वालिटी. देर इज नो डिस्क्रिमिनेशन ऑन द बेसिस ऑफ, सबसे पहले तो आप बताओगे रिच एंड पुअर, नो गैप बिटवीन रिच एंड पुअर. डेमोक्रेटिक कंट्रीज में रिच एंड पुअर में गैप नहीं होता. एंड मेन फीचर इज इक्वालिटी, ऑल आर इक्वल बिफोर लॉ. आप ऐसे बता के फिर आप कहोगे बट स्टिल वी कैन सी इनइक्वालिटी एंड पॉवर्टी इन डेमोक्रेटिक कंट्रीज, फॉर दिस गवर्नमेंट इज रिस्पॉन्सिबल. कहीं ना कहीं गवर्नमेंट रिस्पॉन्सिबल है बिकॉज वेल्थ ऑफ द कंट्री इज नॉट इक्वली डिस्ट्रीब्यूटेड. तो इसमें आप बताओगे कि आफ्टर सो मेनी ईयर्स ऑफ इंडिपेंडेंस स्टिल 26% पीपल इन इंडिया आर बिलो पॉवर्टी लाइन एंड इन बांग्लादेश हाफ ऑफ द पॉपुलेशन इज बिलो पॉवर्टी लाइन. तो इट मीन्स ये दिस इज द मेजर चैलेंज फेस्ड बाई डेमोक्रेटिक कंट्रीज, पॉवर्टी एंड इनइक्वालिटी. एंड दिस चैलेंज कैन बी ओवरकम अगर गवर्नमेंट वेल्थ को इक्वल वे से डिस्ट्रीब्यूट करना शुरू कर दे, प्रॉपर मैनर से डिस्ट्रीब्यूट करना शुरू करे. तो हमारी कंट्री में प्रॉब्लम क्या आ रही है, रिच आर बिकमिंग रिचर डे बाय डे एंड पुअर आर बिकमिंग पुअरर डे बाय डे बिकॉज वेल्थ ऑफ द कंट्री इज नॉट इक्वली डिस्ट्रीब्यूटेड. तो इनइक्वालिटी एंड पॉवर्टी में आप इस वे से लिखोगे. नेक्स्ट, इसी में आप पढ़ोगे अकोमोडेशन डाइवर्सिटी. अकोमोडेशन डाइवर्सिटी में आप बताओगे कि डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट जो है ना दैट इज सक्सेसफुल इन दिस फील्ड. इट हैज अकोमोडेटेड डाइवर्सिटी. इसने डाइवर्सिटी को प्रॉपर वे से अकोमोडेट किया हुआ है. पीपल ऑफ डाइवर्स ग्रुप लिव टुगेदर इन द सेम कंट्री. आपने बेल्जियम भी पढ़ा है, बेल्जियम में कैसे उन्होंने डाइवर्सिटी को अकोमोडेट किया था, यू हैव रेड. फिर आप यहाँ पे अपनी इंडिया की एग्जाम्पल बता सकते हो. वी आर लिविंग इन अ लार्जेस्ट डेमोक्रेटिक कंट्री दैट इज इंडिया एंड इन इंडिया अवर गवर्नमेंट हैज अकोमोडेटेड डाइवर्सिटी. ठीक है, देयर इज यूनिटी इन डाइवर्सिटी इन अवर कंट्री. फॉर दिस गवर्नमेंट फॉलोड फॉलोइंग स्टेप्स. अब आपको पेपर में ना 3 नंबर का क्वेश्चन कई बार ऐसे देते हैं, राइट द स्टेप्स टेकन बाय डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट टू अकोमोडेट डाइवर्सिटी. थ्री कंडीशंस बताओ जो गवर्नमेंट डाइवर्सिटी को अकोमोडेट करने के लिए फॉलो करती है. राइट थ्री कंडीशंस दैट गवर्नमेंट फॉलो टू अकोमोडेट डाइवर्सिटी. तो इस ये क्वेश्चन बार बार पेपर में आया हुआ है थ्री कंडीशंस वाला. तो इसमें आपको थ्री कंडीशंस कौन कौन सी लिखनी है. फर्स्ट ऑफ ऑल तो यू विल राइट के मेजोरिटी एंड माइनॉरिटी वर्क टूगेदर इन डेमोक्रेटिक कंट्रीज. मेजोरिटी एंड माइनॉरिटी वर्क टूगेदर
मेजोरिटी कैन नॉट डोमिनेट माइनॉरिटी, मेजोरिटी कैन नॉट डू व्हाट एवर इट वांट. ये तो आप फर्स्ट पॉइंट में सारा मेजोरिटी माइनॉरिटी को लेकर लिख दोगे, ठीक है. इन सेकेंड पॉइंट यू विल राइट कि गवर्नमेंट कैरी जनरल व्यूज, गवर्नमेंट जनरल व्यूज को लेकर चलती है, ठीक है. फिर आप थर्ड पॉइंट में बताओगे कि नो डाउट डेमोक्रेसी इज द रूल ऑफ मेजोरिटी, ये मेजोरिटी का रूल है, क्योंकि हम खुद ही कहते हैं जो पार्टी मेजोरिटी शो करती है ना तो वही गवर्नमेंट बनाती है. आफ्टर इलेक्शंस, आपने कोलिजन में भी पढ़ा होगा, आपने आपको वैसे भी कि आफ्टर इलेक्शंस अगर कोई भी पॉलिटिकल पार्टी अपनी मेजोरिटी शो कर देती है, जैसे फॉर एग्जांपल कि 2019 में बीजेपी ने अपनी मेजोरिटी शो की अकेले, तो बीजेपी को हैंड ज्वाइन नहीं करने पड़े दूसरी पार्टीज के साथ. इसीलिए हमारे यहाँ पे एट प्रेजेंट कोलिजन गवर्नमेंट नहीं है. तो पार्टी दैट शोज मेजोरिटी फॉर्म्स गवर्नमेंट, नो डाउट इट इज द रूल ऑफ मेजोरिटी, डेमोक्रेसी इज द रूल ऑफ मेजोरिटी. बट हियर majority is not formed on the basis of caste, religion, language, color. तो ये जो majority बनी है, for example बीजेपी majority शो की, तो बीजेपी क्या majority का rule जो है that is of बीजेपी, तो क्या बीजेपी में हर religion, हर caste के लोग नहीं है, सब हैं. बीजेपी में आपको हर religion के लोग मिलेंगे, हर तरह के हर caste के लोग मिलेंगे. तो यहाँ पे majority जो बनती है ना, that is not on the basis of caste, religion, language, color. ठीक है, तो इस वजह से आप बताओगे एवरीवन कैन बी द पार्ट ऑफ मेजोरिटी, हर कोई इस मेजोरिटी का पार्ट बन सकता है. तो इस वजह से आप इस क्वेश्चन को लिख दोगे कि हाउ गवर्नमेंट अकोमोडेट डाइवर्सिटी कंडीशंस, कौन सी फॉलो की है. नो डाउट ये मेजोरिटी का रूल है, बट मेजोरिटी बनाते वक्त वो कोई भी लैंग्वेज, कलर, कास्ट, रिलीजन को लेके नहीं बनाते. एवरीवन कैन बी द पार्ट ऑफ मेजोरिटी. क्या आपने कभी सुना कि पार्लियामेंट में कोई सीट्स किसी रिलीजन या कास्ट के लिए फ्रोजन है? ऐसा कुछ भी नहीं है. एवरीवन कैन बी द पार्ट ऑफ मेजोरिटी, ठीक है. तो इस वजह से गवर्नमेंट ने डाइवर्सिटी को अकोमोडेट किया हुआ है, ठीक. नेक्स्ट, हर रीजन के आपको लोग मिलेंगे, ये नहीं है वहां पे आपको आदिवासी लीडर्स भी मिलेंगे, ठीक है. हर तरह के लोग मिलेंगे इसमें पार्लियामेंट में. तो इट मीन्स मेजोरिटी का पार्ट हर कोई बन सकता है, कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं है. नेक्स्ट आपको पूछा जाना है हाउ कैन यू से, मैं पूरे चैप्टर की आउटलाइंस बता रही हूँ, डेमोक्रेसी प्रमोट द डिग्निटी ऑफ इट्स सिटीजंस. डिग्निटी का मतलब होता है रिस्पेक्ट. तो आपने कहना है डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट प्रमोट द डिग्निटी ऑफ इट्स सिटीजंस बाय गिविंग इक्वल राइट्स टू इट्स सिटीजंस. फिर आपने पहले अर्लियर स्ट्रक्चर के बारे में बताना है, अर्लियर स्ट्रक्चर पूरे वर्ल्ड का बताना है. यहाँ पे पहले अर्लियर स्ट्रक्चर ऑफ द वर्ल्ड वॉज, आप बताओगे पैट्रियार्चल सोसाइटीज थी अर्लियर, आप बताओगे अर्लियर जो सोसाइटीज इन द वर्ल्ड थी ना, दैट वर पैट्रियार्चल सोसाइटीज. इन अवर वर्ल्ड देयर वर पैट्रियार्चल सोसाइटी. पैट्रियार्चल सोसाइटीज क्या होती थी? मेल डोमिनेटिंग सोसाइटीज, मेल डोमिनेटिंग सोसाइटीज. बट एज द कंट्रीज ओप्टेड फॉर डेमोक्रेसी, जैसे जैसे डेमोक्रेसी की एक्सपेंशन होती चली गई, जैसे जैसे कंट्रीज के स्ट्रक्चर चेंज होते चले गए, दे स्टार्टेड गिविंग इक्वल राइट्स टू देयर सिटीजंस. अर्लियर आप बताओ कि नो इक्वल राइट्स वर गिवन टू द सिटीजंस बिकॉज मेल डोमिनेटिंग सोसाइटीज वर देयर इन द वर्ल्ड. बट एज द स्ट्रक्चर ऑफ द गवर्नमेंट वॉज चेंजिंग, एज देयर वॉज एक्सपेंशन ऑफ डेमोक्रेसी, जो जो कंट्रीज डेमोक्रेटिक बनती गई, दे स्टार्टेड गिविंग इक्वल राइट्स टू देयर सिटीजंस. फिर अब आप यहाँ पे फिर इंडिया पे आ जाओगे, आप बताओगे फॉर एग्जाम्पल इंडिया इज द लार्जेस्ट डेमोक्रेसी एंड इन इंडिया इक्वल राइट्स आर गिवन टू ऑल. वुमेन को भी इक्वल राइट्स दिए हुए एज गिवन टू मेन एंड लीगल बेसिस गिवन टू द राइट्स ऑफ वुमेन. वुमेन कैन रेज देअर वॉइस इफ एनी इनजस्टिस इज डन विद देम. वुमेन कैन लॉन्च फेमिनिस्ट मूवमेंट. फेमिनिस्ट आपको पता ही है, पीपल हु आर इन द फेवर ऑफ इक्वल राइट्स फॉर बोथ मेन एंड वुमेन, वो फेमिनिस्ट होते हैं. आप फेमिनिस्ट ही हो, है ना, तो क्योंकि आप अपने मम्मा पापा के इक्वल राइट्स में बिलीव करते हो, तो यू आर फेमिनिस्ट. तो आप कहोगे कि वुमेन को फेमिनिस्ट मूवमेंट लॉन्च करने का राइट है. वुमेन कैन रेज देयर वॉइस इफ एनी इनजस्टिस इज डन विद देम. तो फिर साथ में आप बताओगे इन इंडिया सीट्स आर ऑल्सो रिजर्व फॉर एससी एंड एसटी. इन दिस वे अवर गवर्नमेंट हैज प्रमोटेड द डिग्निटी ऑफ दीज पीपल ऑल्सो. हमारी गवर्नमेंट ने वुमेन की एंड एससी एसटी की डिग्निटी को प्रमोट किया हुआ है बाय गिविंग देम इक्वल राइट्स. तो इन दिस वे डेमोक्रेटिक कंट्रीज प्रमोट द डिग्निटी ऑफ देयर सिटीजंस बाय गिविंग देम इक्वल राइट्स. एग्जांपल आपने अपनी इंडिया से दे दी, ठीक है. तो नेक्स्ट इज, इसके बाद आपका आ जाना है लास्ट टॉपिक, एग्जामिनेशन इन डेमोक्रेसी नेवर गेट्स ओवर.
जस्टिफाई द स्टेटमेंट, एग्जामिनेशन कभी भी ओवर नहीं होते, जस्टिफाई. तो आपने कहना यस इन डेमोक्रेसी एग्जामिनेशन नेवर गेट्स ओवर इफ इट क्लियर्स वन टेस्ट एंड अदर इज रेडी. ये नहीं है कि उसके रिटर्न पेपर होते हैं उसको चैलेंजेस फेस करने पड़ते हैं. इफ इट ओवरकम वन चैलेंज एंड अदर इज रेडी, एक चैलेंज ओवरकम करती है दूसरा रेडी होता है. इसमें आपने बताना है कि गवर्नमेंट इफ गवर्नमेंट गिव वेरियस फैसिलिटीज टू द सिटीजंस, पीपल नेवर गेट सेटिस्फाइड. लोग कभी भी फैसिलिटीज से सेटिस्फाइड नहीं होते, दे डिमांडेड मोर एंड मोर. लोग कभी भी सेटिस्फाइड नहीं होते. पीपल ऑलवेज क्रिटिसाइज देयर पावर होल्डर्स. आप हमेशा नोट करो लोग अपने पावर होल्डर्स को क्रिटिसाइज करते ही मिलेंगे. दिस इज बिकॉज दे वॉन्ट टू मेक देयर गवर्नमेंट बेस्ट, एज डेमोक्रेसी इज द बेस्ट फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट. अब जो बेस्ट होता है ना उससे आस उम्मीद बढ़ जाती है. इट इज द बेस्ट फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट एंड एक्सपेक्टेशंस ऑफ पीपल आर मोर फ्रॉम द गवर्नमेंट. लोगों की आस उम्मीद गवर्नमेंट से बढ़ चुकी है क्योंकि लोगों को लगता है कि बेस्ट गवर्नमेंट है, ये हमारे लिए बेस्ट बेस्ट वर्क करेगी. एक्सपेक्टेशंस ऑफ पीपल आर मोर फ्रॉम द गवर्नमेंट, दैट्स व्हाई दे डिमांडेड मोर एंड मोर फ्रॉम द गवर्नमेंट, मोर एंड मोर फैसिलिटीज फ्रॉम द गवर्नमेंट. तो इस वे से हम कहेंगे ऑलवेज पीपल ऑलवेज सॉ देयर पावर, सी देयर पावर होल्डर्स क्रिटिकली. हमेशा पावर होल्डर्स को क्रिटिकली देखते हैं बिकॉज दे वांट टू मेक देम बेस्ट. तो इसीलिए डेमोक्रेसी एक चैलेंज ओवरकम करती है, अनदर इज रेडी इफ इट क्लियर वन चैलेंज प्रोड्यूसेस एन अनदर, दूसरा उसके लिए रेडी होता है. ठीक है, तो इस वे से ये सारा चैप्टर आउटलाइंस मैंने बोली. एंड नेक्स्ट जब पीरियड आएगा आपका सैटरडे आएगा तो वी विल स्टार्ट दिस चैप्टर अगेन.